हेलो दोस्तों, देखिए आज चिकन पीस को काफ़ी अच्छे तरीके से बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए थोड़ी थोड़ी छेद कर रहे हैं और इसमें अरे भाई यार साफ़ सुथरा करके, और यहाँ पे देखिए थोड़ी सी पाउडर हल्दी बुकनी सब कुछ मिला दे रहे हैं। और वाह भाई, तेल नमक हल्दी बुकनी तो यहाँ पर देखिए सब कुछ मिला कर, और भाई थोड़े से हिट करके, और हिट करने के बाद थोड़ी सी ये जो है चटनी, और चटनी में यहाँ पे सॉस रहा, और सॉस में काफ़ी अच्छी तरीके से मिला दी है। तो यहाँ पे देखिए मिलाने के बाद फिर इसको काट कूट के बराबर कर रहे हैं, और ये थोड़ी सी रोटी टाइप है। और इसमें देखिए वाह भाई वाह, सब कुछ मिलाने के बाद और इसको सेकते हैं। जी हाँ दोस्तों, देखिए कैसे सेकते हैं। और सेकने के बाद वाह भाई यार, काटने का